प्रेगनेंसी का शुरुआती में आपको अगर कफ कोल्ड की प्रॉब्लम, सर्दी जुकाम का प्रॉब्लम आती है तो आपको क्या करना चाहिए। स्टार्टिंग में तो आपको पता है बहुत हार्ड मेडिसिन तो नहीं ले सकते हैं। इसके लिए छोटी सी टिप्स बता देते हैं आपको। गर्म पानी में नमक डाल के सलाइन वाटर को दिन में कम से कम 2-3 बार गरारा करिए और गर्म पानी से स्टीम भाप लीजिएगा 2-3 बार। ये बहुत सेफ है, बहुत इफेक्टिव है। और नहीं तो आप पैरासीटामोल का टैबलेट इस्तेमाल कर सकते हो, वो बहुत सेफ मेडिसिन है, वो भी डॉक्टर से कंसल्ट करके तब। लेकिन 1 से लेकर 3 महीने में आप कफ सिरप का इस्तेमाल मत करिए। कभी कभी कफ सिरप नुकसान नुकसान कर सकते हैं। फिर आप गोली, जो विक्स के गोली हो गया, स्ट्रेप्सिल हो गया, ये सब आप इस्तेमाल कर सकते हैं।